दोस्तों नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। मैं निहाल अहमद किसान गॉड फार्म नालंदा से। ये देखिए बारबारी ब्लैक बंगाल एक साथ भूसा खा रही है और मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये शेड है। कैसे आप कम लागत में बढ़िया शेड बना सकते हैं। ये देखिए, ये शेड है और मैं आपको अंदर ले चलता हूँ। ये देखिए, ये अंदर देखिए सारी बकरियाँ आ रही है। ये इनका बैठने का है और ये देखिए सब खाना खा रही है। देखिए इसमें ब्लैक बंगाल भी है, सिरोही भी है, सारी बकरियां है। और ये देखिए जमुनापरी कांडू भी है। तो दोस्तों, आप कम लागत से इस बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं और बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं। ये देखिए, आप घर में रख के भी पाल सकते हैं, घर के छत पे भी पाल सकते हैं। ये और ये इन लोग का टहलने का जगह है। कुछ बकरियां उधर खाना खा रही है साथ में। और ये इनका पानी पीने के लिए है। आया दोस्तों, इस तरह से आप कम लागत में चलो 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 अंदर। इस तरह से आप कम लागत में अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।